हाँ मेरे दोस्तों, आप कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज सैटरडे हैं। सैटरडे में ट्यूशन में आज हम टेस्ट लिया। जो टेस्ट रिटन था, रिटन के बाद थोड़ा वाइवा लेता हूं और आप लोगों को इस ब्लॉग के माध्यम से दिखाना चाहता हूं कि एक छोटा बच्चा जो मेरे ट्यूशन में पढ़ता है, जिसका नाम है सुमित ठाकुर, सन ऑफ सुनील ठाकुर, जो विलेज बबनौली से बिलोंग करते हैं। और ये बबनौली गांव रेती ब्लॉक से आता है। तो मैं ये दिखाना चाहता हूँ कि ये बच्चा जो है कितना स्पष्टली रूप से स्पेलिंग और हिंदी का जो बर्तनी होता है यह आप लोगों को सुनाएगा। कृपया आप लोग वीडियो को स्किप मत कीजिए और इस बच्चा को, टैलेंटेड को देखिए। अगर वास्तव में इस बच्चा में टैलेंटेड है तो आप लोग फेसबुक पर इसे प्रमोट करने में मदद कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए और प्यारा सा कमेंट देना ना भूलिए। हाँ, तो बच्चा सुमित कुमार ठाकुर, चलिए आप क्या सुनाना चाहते हैं, थोड़ा सुनाइए तो दर्शकों का। APPLE एप्पल एपोनीशियल एप्पल एप्पल शासम एक तसी आवश्यक BOO के बूट मिस्ताब बाबा में संबू अकबू क तम सुती तमता बतिताब CAT काय कातिम बिल्ली क कम एक काय अकतात बाबा में सुतम बी अधलाल में बनतेली बिल्ली DOG दो मिस्तुता दत में अन दा पुचन दा क कम तू वाला तत में ता तुता EGG एक एक यूसन एक में अंत मुतान दर में दा अंडा FOH फोच में लोमड़ी पापा उत पुआ तो आशा पोस लाल उत लो आमा लाल में बनते थे लोमड़ी GUN गांव गर्मी बंदू गो अनदर बाबा अंत बन दर में बन दुआ का बंदू HEN हैन मिस मूर्ति हाँ मैं आराम से बोलो। हाँ मैं सती हाँ मैं हैन मामा से जोर से बोलो, तेज आवाज। मामा में से मुंह अगो में मुर्दी INKPOT इनको पोती तो पोत मिस्वाद ये मैं अंक मंगा ये मैं अंत मुतान का पब में पुआ था अतो इन तो पोत दर में दाव वो आतिम तो वात दुआद JUG जद KING कंक ये राजा घता या में बरंग तू आता या में बरंग तू गतिन में राजा LIOLL ला मिशेल मैथला आयो अनला शर्मेद सियार से MAN मैन मिशादी मामा मैन में आ द मामा आदमी NE तीन नेत में जा नन में ने आतने जज में जाल ओच में बल ओ आ तो आशा ओच बाबा बेल POT पोत मिस बर्तन पवन तो पुआ तो पोत ब तमेरा तुरा ना बर्तन। बहुत बढ़िया सुमित। तो आप लोग बताइए कि ये बच्चा का टैलेंट कैसा है। लेकिन लड़का थोड़ा तोतला बोल रहा है, आप लोगों को भी अच्छा लग रहा होगा। तोतला जो बोलते हैं थोड़ा अच्छा लगता है। तो ये बच्चा आप लोगों का जो भी सुनाया, इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि श्री गणेश ट्यूशन सेंटर में स्टडी कैसे करा जाता है और बच्चों को तोता कैसे बनाया जाता है। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। कृपया वीडियो को लाइक कीजिएगा और अधिक से अधिक शेयर कीजिए और इस बच्चा को टैलेंटेड के बारे में कमेंट में ज़रूर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।